1 मिनट की ऑनलाइन टाइपिंग करते हैं, देखते हैं किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये देखिए मैंने टाइपिंग स्टार्ट कर दी है। स्टार्टिंग में जितनी भी टाइपिंग करनी है आपने बिल्कुल कॉशियस करनी है, स्लो करनी है, ताकि एक बार आपका हाथ इस पे बैठ जाए, सो दैट आप बाद में अगर रेस खींचते भी हैं तो आपकी कोई गलती नहीं होगी। ये देखिए सिंपल ऐसे करना है, बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, फ्लो के साथ चलना है। किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए यही एक स्ट्रेटजी है। इसमें थोड़ी स्पेलिंग्स मुश्किल आ रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये डिसऑर्डर वगैरह तो ठीक है, बीच में एक डिफ़िकल्ट स्पेलिंग आई थी। ये देखिए बेंजामिन डिसऑर्डर हु इज़ ऑल्सो द मोस्ट क्रेडेंशियल एंड स्टूडेंट। ये देखिए फ्रेंड्स 1 मिनट का टाइम हो चुका है और ये 67 की स्पीड आई है।